हेलो दोस्तों, आज हम आए हैं गोदरेज का वॉशिंग मशीन बनाने के लिए। इसमें कंप्लेन ये है कि इसका पानी है ना वो डायरेक्ट हो गया है और इसका मोटर देख रहे हैं ये पूरा जला हुआ है। इसमें हुआ क्या है कि पानी गिरने के कारण इसका मोटर जल गया है, स्पिन वाला मोटर। इसी को हम आज चेक करके और इसका चेंज करेंगे। देख रहे हैं हम इसमें ना गोदरेज का ओरिजिनल मोटर लाए हैं। ओरिजिनल मोटर कैसे पता चलता है? जिसका जो पट्टी है ब्लैक कलर का रहेगा वो समझिएगा ओरिजिनल मोटर रहेगा। जिसका व्हाइट कलर का रहता है वो सब कॉपी रहता है, लेकिन जिसका जो ब्लैक कलर का वो रहता है वो ओरिजिनल रहता है। और बफर देखिए, ये वाला बफर ना आपको लगाने में एकदम आसानी होगा। और ये मोटर है, देख रहे हैं किस तरीके से इसमें जंग लगा हुआ है, क्योंकि इसके ऊपर पानी गया हुआ है इसीलिए जला भी है और इसमें जंग भी लगा हुआ है। इस दोनों को हम चेंज करेंगे। मेरा बफर है, देख रहे हैं ये वाला बफर बहुत ही अच्छा होता है, यही बफर हमेशा यूज करना चाहिए। और इसको हम खोल लेंगे पेचकस से। यहाँ से देख रहे हैं खोल रहे हैं। इसको खोलने के बाद मेरा मोटर नया वाला देखिए लग गया। मोटर लगाने के बाद ये है स्पिन ड्रम। इसको निकाल के इस पर सीरियस कागज का ज़रूर मारिएगा, क्योंकि ये है ना बफर में फंस जाता है। तो बफर में लगा के और मेरा मशीन पूरा ओके हो गया, स्पिन मोटर लग गया। इसको हम चेक कर रहे हैं। मेरा वाश वाला भी ऑलरेडी पहले से अच्छा था, वो भी काम कर रहा है और स्पिन वाला भी चलने लगा। स्पिन वाला भी अच्छा पूरी तरीके से चल रहा है। अगर आपको भी वॉशिंग मशीन, एसी, फ्रिज किसी भी संबंधित कोई प्रकार का दिक्कत है तो आप हमको कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। मैं अपना नंबर इस वीडियो के लास्ट में दे दूंगा। देख रहे हैं स्पिन भी अच्छा से काम कर रहा है। हम पुपरी के नज़दीक में हमेशा रहते हैं। पुपरी में अगर आपका कोई भी कंप्लेन है तो बहुत ही जल्दी सॉल्व हो जाएगा। और कोई भी प्रकार के ऑटोमेटिक हो, सेमी ऑटोमेटिक, आप किसी भी मशीन का कंप्लेन मेरे पास दर्ज कर सकते हैं। देख रहे हैं स्पिन कितना अच्छा से काम कर रहा है, पूरा अच्छा से। अभी ठंडी का मौसम है इसलिए ये लोग का ज़्यादा भी कंप्लेन आता रहता है।